कैसे लॉकडाउन में ये बंदा इतना अमीर हो गया कि इसने दुबई को ही खरीदा। दरअसल दोस्तों ये बंदा अपने शहर में ही 5-6 हजार की नौकरी किया करता था, पर लॉकडाउन में इसकी नौकरी चली जाती है और अब तो इसके पास अपना पेट भरने के लिए भी पैसे नहीं। इसीलिए ये सोचता है क्यों ना मैं घर पर ही एक ऐसी मशीन बना दूं जिससे कि मैं डेली के ही करोड़ों पैसे छाप। जिसके बाद क्या था दोस्तों, ये बंदा अपने काम में लग जाता है और उस चीज को बनाने लगता है और अब ये बन ही गई। पर ये देखने से पहले दुनिया की सबसे खूबसूरत चीज नींद, पर एक बाप उसे भी खो दे सिर्फ आपका पेट भरने के। तो आज अपने प्यारे पापा की मेहनत के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना, और जिसने आज भी अपने प्यारे पापा की कदर नहीं की वो कृपया वीडियो से दूर रहे साहब। अपने प्यारे पापा के लिए ये वाला इमोजी जरूर भेज देना। देखो यार, इसने तो कितनी गजब की संतरे से जूस निकालने की मशीन बना दी।